हेलो दोस्तों, मैं होम्योपैथी फिजिशियन डॉक्टर अतीक अहमद। आज हम देखते हैं एक केस देखते हैं। तो ये केस 25 ईयर मेल पेशेंट का है और इसको ड्राई कफ की प्रॉब्लम 2-3 महीने से चल रही थी। इसने एलोपैथिक मेडिसिन लिया, लेकिन एलोपैथिक मेडिसिन जब तक लेता था तब तक तो आराम रहता था और उसके बाद फिर से ड्राई कफ होने लगता था। सूखी खांसी फिर से होने लगती थी। सूखी खांसी काफ़ी ये परेशान हो गया पेशेंट, तो मेरे पास आया, बताने लगा कि डॉक्टर साहब हमको 2 महीने से लगभग हमको ये कफ और सूखी खांसी हो रही है और हम इस दवा जब तक खाते हैं तब तक जो है सही रहता है और जैसे दवा बंद कर देते हैं फिर सूखी खांसी होने लगती है, ड्राई कफ होने लगती है। तो हमने पूछा और बताइए, तो उसने बताया कि मेनली हमको ये रात में होती है और बाइक चलाने से भी होती है और ठंडी हवा लग जाती है तो होती है, और नहा लेते हैं तो भी हमारी खांसी बढ़ जाती है। यानी ठंडी चीज़ से जो है खांसी बढ़ती है और बहुत परेशान कर दी है ये खांसी। तो हमने उनको जो है इस सिम्टम के आधार पे आर्सेनिक मेडिसिन दी। आर्सेनिक मेडिसिन 200 पावर में दवा दी, तो ये दवा नहीं काम करी। इस दवा से कोई रिजल्ट नहीं मिला। फिर हमने उनको बेलाडोना मेडिसिन दी। बेलाडोना मेडिसिन 200 पावर में हमने दी, तो बेलाडोना मेडिसिन थोड़ा से काम करी। उसके बाद 1-2 दिन आराम मिला, उसके बाद फिर आराम नहीं मिला। तो फिर हमने केस को फिर से एनालाइज किया और वो पेशेंट फिर से बताने लगा कि डॉक्टर साहब हमारी प्रॉब्लम ये रात में ज़्यादा होती है और दिन में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है। दिन में काम करते रहते हैं तो बिजी रहते हैं और रात में जब रेस्ट करने जाते हैं, बेड पे जाते हैं, तो मेरी प्रॉब्लम ये बढ़ जाती है। मेरी प्रॉब्लम ज़्यादातर रात ही में रहती है, दिन में नहीं होती है। और बाइक चलाते हैं तो ठंडी हवा लगती है तब भी होती है और नहा लेते हैं तब भी हो जाती है। और जब खांसी आने लगती है तो फिर बहुत परेशान कर देती है। तो फिर हमने इस सिम्टम के आधार पे रस्टॉक्स मेडिसिन दी। तो रस्टॉक्स मेडिसिन ने बहुत अच्छा रिजल्ट दिया और रस्टॉक्स मेडिसिन से उसके खांसी का दौरा बिल्कुल सही हो गया। ये दवा देने के बाद फिर पेशेंट को खांसी बिल्कुल से नहीं आई और 2 हफ्ता दवा चलाया। 2 हफ्ता दवा चलाने के बाद बिल्कुल से पेशेंट सही हो गया और बताने लगा कि बिल्कुल अब डॉक्टर साहब बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों, ये रस्टॉक्स का सिम्टम था। यानी जब सिम्टम हमारे पेशेंट के सिम्टम मेडिसिन के सिम्टम से मैच कर जाते हैं, सिविलियम कर जाती है, तो फिर कोई भी प्रॉब्लम हो, कैसो भी प्रॉब्लम हो, किसी तरीके की प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम धीरे धीरे करके सही हो जाती है। तो दोस्तों, ये होम्योपैथिक मेडिसिन रस्टॉक्स ने इस पेशेंट की कफ यानी सूखी खांसी बिल्कुल से सही कर दी और वो दवा खा खा के बहुत परेशान हो गया था, उसको आराम नहीं मिल रहा था। तो इस मेडिसिन ने बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिया। और होम्योपैथिक मेडिसिन को लाइक करें, होम्योपैथिक मेडिसिन प्रेफर करें। पहले अपने क्लोज डॉक्टर को, होम्योपैथिक फिजिशियन को ही कंसल्ट करें कोई भी प्रॉब्लम हो। उसके बाद फिर नहीं आराम मिलने पे और भी डॉक्टर हैं, उनसे कंसल्ट करें। तो दोस्तों, मेरा ये वीडियो समझ में आए, पसंद आए तो लाइक करें। तो दोस्तों, मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। ओके।